वेलकम बैक टू माय चैनल। आम मैंने बहुत भल अच्छु। आई होप सो आपण मैंने बहुत भल थे खुशी रे थे। तो आज हूँ को बार सुनो गुरुवार गुरुवार तो संध्या हो गलानी केतटा 6:30 हो गलानी। तो भावुची गोटे इम्यूनिटी बुस्टर पाई गोटे कौन टे ड्रिंक टे कौन तैयारी करी। तो देखिए झील जानी कौच मामा कौन कौन कर कह तो मुझे देखिए कहबिनी कहला मैंने कौन कहीदेवी कौन कह ना ना यहाँ हेनी। तो से फ्रेंड्स आज ना मो मामा गोटे इंटरेस्टिंग जिनस बनेबे। इंटरेस्टिंग तो जानी इंटरेस्टिंग बोली कि नहीं मते भी जानानी जाना नहीं ठीक ताहले चलतु गोटे पिला मानक ठंडा काश कफ हो शीत दिने भी आपण मैंने सेटा पी पारे पिला मानक दे पारे आपण मैंने भी पी पारे। जदि फ्रेंड्स आपण मन को ए इंटरेस्टिंग ड्रिंक टा ट्राई करे अछि तो वीडियो को एंड पता देखिबे। हां वीडियो एंड पर देखिबे। आज यदि एंड न होला काली की एंड कर दवा ठीक अछि। जति संपत चलला चलला ना कौन सांग माने। तो चलंतु एबे जिबा मोर फेवरेट जगह आपण मानकर भी। तो सांग माने देखंतु एटी खीर बसैची गोटे ग्लास खीर बसैची मु। तो एथिरे मु कोन करबी ना जस्ट टिके नाकू आमे हळदी नबा देखले तो ए देखंतु जस्ट टिके मु हळदी पकई देली। एटा हूँ एक्चुअली माने जो पिला जो ठंडा काश धरथिबो न शीत दिने दे पारिबे कफ हरिका हबनी। आ देखंतु केमती एटा देखाउची एबे देखंतु एठी हल्दीटा पकई दीची ना एबे आको गोळै दा भल कि ना फुट से फुटिबो। तापरे आमे कोन करिबा ना ए देखंतु मु बादाम आलमंड बादाम ताकू एमती भांगी दीची छेची दीची हेमदस्तारे आपण माने पिस्ता भी नै परिबे। आ मु आलमंडटा नैची ठीक अछि। तो छेची देछि टिके नाकू टिके क्षीर पिला टिके बाइट कला भाई लगे बादाम गुड़ा आ भल भी लगे देखिए। तो यहाँ एक्चुअली गोटे अच्छी एत ट्रिक मुझे बादामटा छेची देछि तापर आपण मानु कहबी मु कोन करूची ठीक अछि। तापर देखंतु हमर क्षीरटा फुटिलानी ए देखंतु एठी मुझे गैसटा ऑन कली तड़का पैन लगे थोई दीची। ए देखंतु हम क्षीरटा केंदी बॉईल हेलानी देखंतु क्षीरटा केंदी बॉईल हेकी आछि देखंतु ठीक है। तो एबे मु स्लो कर देबी। तापर आमर ये देखंतु पैन कड़ाईटा आमर गरम हेलानी। तापर आमे कोन करिबा ना मुझे गोटे चम्मच घी नेबी ये देखंतु हाफ गोटे चम्मच भी नुह हाफ चम्मच खंडे पाखापाखी। तो मु घी नेली तापर मु कोन करिबी ना ये देखंतु घीटा भी गरम कर दवा आमे गरम हे गलानी। तो एबे देखंतु मु जो बादामटा आपण काटिकी पकई पारती मुझे हेमदस्तार छेची देले सुविधा हो बोली छेची देछि आ बहुत जल्दी भी हो देखंतु माने ये भजा बादाम नुह कंचा बादाम। तापर आमे कोन करिबा ना आबे आमे पकेबा जस्ट टिके ब्लैक पेपर देखले। तो जस्ट टिके न राग हो जिवो नले देखले। तो इन जस्ट टिके नाकू पकेली माने बहुत टिके नाकू। तो देखंतु एटा मोर हेई गलानी ऑलमोस्ट एटा एमती करदबा। तापर आमे कोन करिबा ना म आपण मानको बतौची जस्ट टिके माने हम घियर भाजिला भलिया करदबा। एबे देखंतु गैसटा बंद कर देली। एबे आमे खीर रे देखंतु पके दबा देखले। तो देखंतु सांग माने म खीर रे एरा पूरा सब तक पके देली घी बादाम आउ ब्लैक पेपर ए देखंतु एमती गोलै दबा माने देखले। तो के सुंदर कलर आछि ए देखंतु आकु मु 2 मिनिट खंडे फुटिया को देबी देखंतु। तो सांग मान देखंतु मोर के सुंदर कलर पड़ी आछि भाउते पिस्ता बादाम पिला नु लागि पिस्ता बादाम पड़ची कलर पड़ी आछि देखले। तो फुटी गलानी हमर एबे कोन करिया ना माने आकु एमती अजाड़ दबा आ जस्ट माने तो ताती जोरे उसुम उसुम तिलाळे पीबे देखंतु ए देखंतु बादाम टिके मोर रही छि। तो एटा पिला मन दे दबा आ देखन पूरा पिस्ता मिल्क भलिया देखा होछि देखले। तो देखले के सुंदर देखा होछि पिस्ता मिल्क भलिया। चलंतु एखा मु झियो को दोछि आ टिके ठंडा हे जाऊ से पिए कि ना कहूछि आपन को कहबो माने कोन आर टेस्टा लागुछि ठीक अछि। तो सांग माने देखंतु एटिका ठंडा हे गलानी झियो पीबो बोली आ एटी ब्रेड ता तो सब फेवरेट चीज सैंडविच। तो मुझे जस्ट टमाटो सॉस लगे दीची कहना आज गुरुवार आउ टमाटो मैंने बिना पियाज रसुण वाला जो मिले टमाटो सॉस से लगे दीची चीज टे पकई दीची तार चीज सैंडविच आउ ये रहा तार कौन एटा हल्दी वाला मिल्क किंतु गोटे ट्विस्ट अच्छी पीले जाकि जापर
आउ एटा होची मोर ऑरेंज टी ठीक अछि तो पी के देखो सोनू को केमती लागुची हाँ प्लीज पी बहुत एतरे कौन कौन पड़ी भी कहयो हला हाँ उषुम अच्छी बेस ताती नहीं ना बहुत टेस्टी लाଗୁଛି एथरे हल्दी पड़छि मिल्क आउ बादाम पड़छि बादाम रो टेस्ट भल लाଗୁଛି बादाम वाइट कलर ना नहीं वाइट कर सलानी आछि ऑलरेडी अच्छा यू पी रही आउ गोटे भी जिनस पड़ी तुमको राग लगुची कि राग राग तो नहीं ब्लैक पेपर पड़ी जोड़ा कि जमा पसंद नुह तुम जमा राग नहीं राग नहीं ताले आउ टिके अधिका पकेला भोगल मरच पाउडर ना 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 नहीं ताले ठीक अछि पूरा ठीक अच्छा चीनी भी पड़नी कहना चीनी पड़े तो एमती भी मो झी चीनी टोटाली मैंने क्षीर पकई पीएनी आ जो पिला मिठा खाया भल पाउथे तो से कौन करिया हनी नहले ये गुड़ गुड़ पकई पारे आपण मैंने गुड़ पाउडर गोटे आसूची तो सहीटा आपण मैंने पकई पारे और आपोलो फार्मासी दुकान ही मिलूँ आपोलोर जैग्री पाउडर से एक्चुअली आम मैंने भी यूज करा पिला यूज कले बहुत भल आ मोर तो एज वेल एज ऑरेंज टी ना लेमन टी एबे तो ऑरेंज मिला ना तो ऑरेंज टीटा देखो सांग मैंने जो मैंने प्राय लोक तो पियंती ब्लैक टी आ जो मैंने ब्लैक टी भल पाती तो एमती ऑरेंज टी करके पियंतु आर रेसिपीटा भी मुझे आगु आपण मैंने ट्राए करूँ ऑरेंज टी बहुत बढ़िया लगे फ्रेंड्स आपण माने भी टिके नहीं जानतो हाँ तो समस्ते सांग मैंने टिके पी दिंतु आपण पिला मानकु पियांतु आउ ठंडा काश कफ बेले यहाँ बहुत भल काम दब आउ गोटे भी अच्छी ठंडा काश कफ पाई तो से रेसिपीटा आउ गोटे कोन देवी ठीक अच्छे सांग मैंने तो यहाँ हूँ कौन आमर इम्यूनिटी बुस्टर मिल्क ना हेल्दी ड्रिंक एंड टेस्टी ड्रिंक टेस्टी लगुच तो सांग मैंने देखले तो मुझे खाली हलदी टिके पकईकिना फुटे दिए कि झील जमा पीएनि हलदी पड़ी किए पीब एक्चुअली यहाँ मुझे कौन कर घी आउ बादाम आ ब्लैक पेपर तीन टाक एमती फ्राए कर देछि जस्ट टिके हल्का पकई देछि सेही पई ही टेस्ट लगुथिबो ना कौन बहुत टेस्टी लगुच ताले खाई दियो तुमर स्नैक्स ना एति बेल स्नैक्स खाइले डिनर केतेबेले करिवु डिनर राति रे एबे तो ऑलरेडी तो संध्या हो गलानी एमती सांग माने एबे खाइदब आ राति खाया पई बहुत खोसा मत शुणिब नहीं जमा खाली एमती चीज जो थे चीज थी ताको भल ना कौन आउ कौन खाइब जना पड़ सो चेहरा देखिए सांग मैंने जापे कौन खाऊ कौन ना होमवर्क सरीगला सब हाँ होमवर्क सरीगला ताले मो चा भी ठंडा आसला मुझे चा पीदेवी सांग मैंने ताले आज देखिया ब्लॉगटा कौन करिया आगु को बढ़ई पारिया नले काली की जदि टाइम है काली की एंड करिया ठीक अच्छे ताले सांग मैंने मो पछरे आपण मान सहित मिसुची आ जाए चाहाटा पी दिए आपण मैंने भी इम्यूनिटी बुस्टर ड्रिंकटा घरे करिकी पियंतु पिला मानकु पियंतु आउ केमती लागिला कमेंट सेक्शन जनातु मो झील जमा पीएनी हलदी वाला क्षीर तो एमती देला बेलू से पीऊँची आपण आगे मुझे दौची से पीवा से पीऊँची आताको भल लगुच मैंने निहाती भाव पिला भल लगे आ जो मैंने टिके स्वीट भल पाती मैंने जैग्री पाउडर पकईदेवे पिला मैंने आराम से पीदेवे आ जैग्री पाउडरटा आपण मैंने फुटी सारा लास्ट को काढ़िकिना जैग्री पाउडरटा गोलैदेवे ना क्षीरटा कौन हम ना छिंडीज हे आगुआ फुटेबेनी जैग्री पाउडर पकईकी तो ठीक अच्छे सांग मैंने चा पी दिए मो चा पीवा सरीगला डिनरटा पुणी प्रिपेरेसन करिया पड़ो मते तो सोनू तते आज तोर जो हेल्दी ड्रिंकटा केमती लागिला बहुत टेस्टी लगिला ताले सांग माने जदि आपण मानकु हमर ब्लॉगटा आज भल लागे ताले प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब एंड प्रेस ऑन द नोटिफिकेशन बेल सो लेट्स